हमारे चैनल में आपका स्वागत है आपका इस चैनल पे। स्वागत है हमारे चैनल पर। स्वागत है हमारे चैनल पे। हेलो फ्रेंड्स, आपको दिखाने वाले हैं हम एक ये बंदूक, ये पिचकारी वाला बंदूक है। आपको देखना चाहते हैं ये कितना बड़ा है, देखिए। और देखिए ये हवा भी निकाल सकती है। दिखता है ये गन जैसे। ये है पिचकारी, ये बहुत बड़ा है। ये देखिए, इसमें दूर तक पानी फेंकाता है। चलो इसमें पानी भर के आपको दिखाते हैं। चलो देखिए, अब देखिए, आइए। आपने देखा बहुत दूर पानी फेंका हमने। बस हमें यही चीज आपको बतानी है। आज के लिए इतना ही बस। पबजी मत खेलो।